दोस्तों यहाँ पर इस कुत्ते की मालकिन इसके ऊपर नकली आइसक्रीम डालकर इसको पागल बना रही होती है, लेकिन इसको पता चल जाता है, जिसको देखने के बाद ये कुत्ता गुस्से से मन ही मन आग बबूला हो जाता है। मन में ठान लेता है अपनी मालकिन को सबक सिखा के रहेगा। दोस्तों उसके बाद इस कुत्ते ने अपनी मालकिन के साथ जो किया उसको देखकर आपके पैर तले जमीन सरक जाएगी, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप लोगों को मेरी तरह चॉकलेट खाना पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करो, और आपको केक खाना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसके बाद कुत्ता फ्रिज में से फटाफट से आइसक्रीम निकाल लेता है, और जैसे इसकी मालकिन सो जाती है तो ये उसके मुंह पर आइसक्रीम को डाल देता है। कुत्ते ने बदला ले लिया, मतलब गजब।